हंता वायरस जो इस समय बहुत ज्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है पूरी दुनिया में, और सबके दिमाग में एक ही क्वेश्चन है कि क्या हंता वायरस दुनिया में लॉकडाउन लगा सकता है? हंता वायरस देश बंद करवा सकता है? हंता वायरस कोरोना वायरस जैसा डेडली होगा? और समुद्र में घूम रही शिप्स, जो समुद्र में एक शिप घूम रही है, उसमें बैठे 143 मेंबर्स भी क्या हंता वायरस से इन्फेक्टेड हो गए होंगे? और जब वो शिप स्पेन में जाके रुकेगी तब क्या होगा? तो आइए आज इस बात पर चर्चा करेंगे कि आखिर ये हंता वायरस शुरू कहाँ से हुआ था, किन से फैलता है, और कितने टाइप से, किस किस कैसी कैसी इसके सिम्टम्स होते हैं। तो सबसे पहली बात, हंता वायरस की जो शुरुआत हुई थी वो 1978 में कोरियन वॉर के टाइम पे स्टार्ट हुआ था। उनके सोल्जर्स में इसे आइडेंटिफाई किया गया था 1978 में। हंता वायरस की ना दो तरीके के टू टाइप के डिसीज को आइडेंटिफाई किया गया टाइम टू टाइम। 1978 से लेकर 1993 में ओल्ड हंता वायरस को आइडेंटिफाई किया गया, जो अफ्रीका, यूरोप और एशिया में आइडेंटिफाई किया गया, जिसको HFRS के नाम से जाना जाता है, जो आपको ऊपर इसकी फुल फॉर्म दिखाई दे रही है। इसके जो सिम्टम्स थे वो थे लोगों की किडनी फेल होने लगती थी, किडनी खराब होने लगती थी, दोनों किडनीज खराब होने लगती थी, और जब उनको डायग्नोस किया जाता था तो उनको पता चलता था कि हंता वायरस की वजह से वो इन्फेक्टेड है। फिर 1993 से लेकर 2017 तक इसके केसेस दूसरी टाइप की डिसीज आइडेंटिफाई हुई, जो अमेरिकन में आइडेंटिफाई हुआ, जिसे न्यू हंता वायरस भी बोलते हैं। इसको नाम दिया गया HPS। ये अमेरिकन में आइडेंटिफाई किया गया 1993 से लेकर 2017 तक। इसमें कई सारे लोगों की डेथ हुई थी, कई सारे लोग मरे थे इसमें इन कई सारे सालों में। अब हम बात करते हैं कि आखिर हंता वायरस जो है वो फैलता किसकी वजह से है। तो ये चूहों की यूरिन की वजह से फैलता है, कि जब भी कभी कोई इंसान का कांटेक्ट चूहों की यूरिन से हो जाता है किसी भी रीजन की वजह से, तब ये वायरस जो होता है वो इंसान को इन्फेक्ट कर देता है। और दो अलग अलग तरीके से डिसीज होती हैं, कभी कोई डिसीज होती है, कभी कोई डिसीज होती है, डिपेंड ऑन द एनवायरनमेंट और ह्यूमिडिटी एंड टेम्परेचर एंड रेनफॉल ऑफ पर्टिकुलर लोकेशन। अब हम अब बात यह है कि ये पहले तो सिर्फ जानवरों से इंसानों में फैलता था, लेकिन अब इसका एक नया सिम्टम्स आइडेंटिफाई किया गया है कि ये पर्सन टू पर्सन भी फैलने लगा है। लेकिन चिंता का विषय यहाँ पर कम हो जाता है कि इसको फैलने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। कम से कम इसका एक टाइम पीरियड है 30, 40, 70 डेज का, कि जब इंसान बहुत ज्यादा कांटेक्ट में रहता है एक दूसरे से, जैसे कि कोई प्रेग्नेंट लेडी होती है उसको ये वायरस से इन्फेक्टेड हो जाती है, तब जाके ये वायरस फैलता है। आपको क्या लगता है? मुझे कमेंट शेयर में जरूर बताइएगा कि कितना ज्यादा